हेलो गाइस, आजकल ये टोमेटो चटनी काफ़ी वायरल हो रही है। तो चलो बनाकर देखते हैं इसका टेस्ट वाकई में अच्छा लगता भी है या नहीं। इसके लिए सबसे पहले टमाटर लेंगे और इसे हाफ कट करके पैन में ऑयल डालकर टमाटर को उल्टा करके सिकने के लिए डाल देंगे, जिससे कि टमाटर का स्किन सॉफ्ट हो जाए। और अब इसकी स्किन को भी निकाल लेंगे और थोड़े से गार्लिक को भी फ्राई कर लेंगे। अब हम इन दोनों को बाउल में निकाल लेंगे और साथ में डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, धनिया, हरी मिर्ची, नमक, लाल मिर्च और थोड़ा सा लेमन जूस। और इन सबको हम अच्छे से मिक्स करते हुए मिक्स कर लेंगे। टेस्ट वाइज अगर बात करूँ तो इसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा लाजवाब था। आप इसे बनाकर ट्राई कर सकते हो।